अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप जानते हैं कि फितरत कभी नहीं बदलती, खा वो इंसानों की हो, जानवरों की हो या इस पूरी कायनात की हो। इस पूरी कायनात की जो चीज़ जैसे बना दी गई है और जिसकी जिस तरह की फितरत है उसने कभी नहीं बदलना और वो नहीं बदल सकती। कुछ नेचर, कुछ फितरत इंसान जो है वो जीन से भी लेके आता है, यानी अपने माँ बाप की विरासत से उन्हें मिलती हैं, और कुछ वो चीज़ें जो है इस माशरे में आके सीखता है और फिर उसकी वो पक्की फितरत बन जाता है। जिस तरह हमने अक्सर एक बात सुनी होगी कि कुत्ते की जो दुम है अगर आप उसको 1000 साल भी एक सीधे स्ट्रेट पाइप के अंदर रख दें तो फिर भी वो टेढ़ी की टेढ़ी रहेगी। इसी तरह कई ऐसे इंसान और कई ऐसी जानदार चीज़ें इस दुनिया के अंदर मौजूद हैं जिनकी नेचर ने कभी नहीं बदलना होता, लेकिन हम खामखा ऐसी चीज़ों पे ट्रस्ट भी कर लेते हैं, उनसे कभी कभी दिल लगा लेते हैं, मोहब्बत कर लेते हैं, कभी कभी हम ब्लाइंड ट्रस्ट कर लेते हैं और बाद में हमें दुख होता है, तकलीफ होती है। अगर आप इस पे यकीन नहीं करते, एक छोटी सी कहानी आपके सामने रखूँगा और आपको आइडिया होगा कि फितरत कैसे नहीं बदलती। मकसद नाजरीन ये है कि आप ये समझ जाएं कि आपको अगर किसी शख्स की या किसी चीज़ की ज़रूरत है तो उससे पहले उसकी नस्ल देख लें कि क्या वाकई वो वफादार है, या उसके बारे में देख लें कि उसकी फितरत कैसे है। अगर वो आपके हम ख्याल बंदा है या हम ख्याल चीज़ है तो फिर तो बहुत अच्छा है, लेकिन अगर वो आपके हम ख्याल नहीं है, आपकी और उसकी नेचर मैच नहीं करती है, तो बेहतर है कि आप पहले ही साइड पे हो जाएं। ये कहानी है एक अकाब की। एक दफ़ा एक अकाब अपनी ज़िंदगी बड़ी खुशी से गुजार रहा था, अपनी मर्ज़ी से जहाँ दिल करता वहाँ जाता, वहाँ से अपनी खुराक तलाश करता, ऊंचे ऊंचे पहाड़ों पे बैठता और वहाँ पे अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करता। एक दफ़ा उस अकाब की मुलाकात एक बकरी से हुई और आहिस्ता आहिस्ता उस बकरी के साथ अकाब की दोस्ती होगी। दोस्ती काफ़ी गहरी होती चली गई, रोज उनकी गुफ्तगू होती थी, बातचीत होती थी, और यूं बकरी जो है एक दिन अकाब से कहती है कि क्यों ना मैं तुम्हें इस दुनिया का एक राज बताऊं। तो अकाब खुश होता है, कहता है क्यों नहीं, मुझे बताओ कौन सा इस कायनात का एक राज है। तो वो कहती है कि अगर तुमने खुश रहना है और तुम चाहते हो कि गैबी मदद तुम्हें मिले और इस दुनिया में तुम एंजॉय करते हुए ज़िंदगी गुजारो जिस तरह पहले भी तुम गुजारे हो, लेकिन एक और चीज़ बता देती हूँ, मज़ीद जो है तुम्हारी ज़िंदगी जो है वो आसान हो जाएगी। इस पे अकाब बड़ा खुश होता है और कहता है कि हाँ ज़रूर मुझे बताओ। उस दिन अकाब जो है वो थोड़ी जल्दी में भी होता है, उसने कहीं जाना होता है। तो बकरी उसे बताती है कि जब भी तुम्हें कभी कोई चीज़ मुश्किल में पड़ी मिले तो उसकी मदद कर देना, चूँकि अगर तुमने उसकी मदद की तो पूरी ज़िंदगी अल्लाह ताला तुम्हें नेकियां देंगे और वो नेकी कभी ज़ाया नहीं होगी। बात अभी बकरी की जारी थी तो अकाब को अचानक से कोई चीज़ याद आई, वहाँ से वो उड़ा और चला गया। बकरी की चूँकि बात अभी कंप्लीट नहीं हुई थी, बकरी ने पीछे से बुलाया, लेकिन अकाब उस वक्त तक जा चुका था। अकाब जो है वो अपने शिकार पे गया, वहाँ पे उसने शिकार खाया और आहिस्ता आहिस्ता शाम होती गई। शाम के वक्त वो एक दरख्त के ऊपर बैठा हुआ था। क्या देखता है कि उस दरख्त के नीचे एक नदी है, उस नदी के दरमियान में एक पत्थर होता है और उस पत्थर के ऊपर एक चूहा चढ़ने की कोशिश कर रहा होता है, लेकिन बार बार गिर जाता है। फिर पानी में गिरता है, गोते खाता है, दोबारा कोशिश करता है, एक पत्ते की मदद से उस पत्थर पे चढ़ने की कोशिश करता है, लेकिन नाकाम होता है। ये सारा मंजर अकाब अपनी आंखों से देख रहा होता है और एकदम से उसे बकरी की वो नसीहत याद आती है और फौरन वो वहां से उड़ता है और कहता है कि मैं इसकी हेल्प करता हूँ। चूहा जब डूब रहा होता है तो वो वहां से उठता है, अपने पंजों में चूहे को लेता है और बाहर खुली जगह पे जाके उसको रखता है। जब देखता है उसकी हालत, चूँकि ठंड भी बहुत ज़्यादा होती है, तो अपने पर जो है वो फैला लेता है और फैलाने के बाद उसको अपनी परों के नीचे कर लेता है, सो डैट के उसे ठंडी हवा ना लगे और वो जल्दी ठीक हो जाए। और उसके दिल में यही चाह रहा होता है कि जो ही ये चूहा ठीक होगा तो मैं इसे अपने परों से निकाल दूंगा और ख़ुद भी चला जाऊंगा, ये अपनी ज़िंदगी एंजॉय करेगा और मुझे भी ढेर सारी खुशियां मिलेंगी। अकाब की वहाँ पे ही आंख लग जाती है। जब आंख खुलती है तो क्या देखता है कि उसके परों के नीचे चूहा नहीं है। बड़ा हैरान होता है, लेकिन साथ ही कहता है कि कोई बात नहीं, मैंने नेकी तो कर दी। उड़ने की कोशिश करता है। जब उड़ने की कोशिश करता है तो उससे उड़ा ही नहीं जाता। गौर करने पे उसे पता चलता है कि वो चूहा जो उसने अपने परों के नीचे दिया हुआ था वो उसके पर काट के निकल चुका था। एकदम से उसे गुस्सा आता है, उड़ भी नहीं पाता और क्या देखता है कि बकरी भी उसकी तरफ आ रही होती है। तो एकदम से चिल्ला के बकरी को कहता है कि कैसी नसीहत तुमने बताई, तुमने तो कहा था कि तुम्हारी ज़िंदगी बहुत अच्छी हो जाएगी, ये देखो कि उसने मेरे पर काट लिए, मैंने उसके साथ नेकी की, अब मैं कैसे उड़ूंगा। अब तो मुझे उस वक्त तक इंतज़ार करना पड़ेगा जब तक कि ये मेरे
پر واپس نہیں آتے. تو بکری مسکراتی اور کہتی ہے کہ میری پوری بات تو سن لیتے. تو اس نے کہا پوری بات تو کر دی تھی. بکری نے کہا نہیں، تم نے میری پوری بات نہیں سنی تھی، پیچھے سے میں نے آوازیں بھی دی تھی. میں نے یہ کہا تھا کہ نیکی نسل دے کے کرو. اگر نسلی بندے کے ساتھ، نسلی چیز کے ساتھ نیکی کرو گی تو اس کا بدلہ ملے گا. جب ایسے بندے کے ساتھ یا ایسی چیز کے ساتھ تم نیکی کرو گے تو اس چیز نے تمہیں نقصان پہنچانا ہی ہے. میری پوری بات سن لیتے تو آج تمہارے ساتھ ایسا نہ ہوتا. یوں یہ کہانی تو ناظرین ختم ہوئی، لیکن ہمیں اس کہانی سے کیا سبق ملتا ہے؟ صرف ایک چیز آپ کو سمجھانا چاہتا تھا، اور وہ یہ ہے کہ فطرت نہیں بدلتی. اور جب بھی آپ اپنی حدیں کراس کر کے کسی کی ہیلپ کرتے ہو، کسی کی مدد کرتے ہو، تو پہلے سوچ لیا کرو کہ اس کے پلس اور مائنس پوائنٹ کیا ہو سکتے ہیں. آپ نیکی تو کر رہے ہو، لیکن کیا اس میں کوئی آپ کا تو نقصان نہیں ہے؟ فائدہ ہو نہ ہو، لیکن کم از کم نقصان نہیں ہونا چاہیے. اور پھر اگر آپ کسی ایسے شخص کے ساتھ نیکی کر رہے ہیں، ایسے شخص کے ساتھ ضرورت سے زیادہ محبت جتلا رہے ہیں، عزت دے رہے ہیں، تو وہ بندہ پھر بدلے میں آپ کو نیچا ہی دکھائے گا. جس طرح کہتے ہیں کہ نسل دیکھ کے کام کرو، ویسے تو یہ ذاتیں پاتیں یہ میٹر نہیں کرتی. ہم کہتے ہیں ذات قبیلہ یہ میٹر نہیں کرتی، لیکن انسان کی نیچر اور فطرت وہ ضرور میٹر کرتی ہے. اس لیے سوچ سمجھ کے اگر کسی کے ساتھ اگر آپ نے نیکی کرنی ہے، پہلے تو کہتے ہیں کہ نیکی سوچ سمجھ کے تھوڑی ہو سکتی ہے، لیکن میں کہہ رہا ہوں حد کراس کر کے. ایک تو سمپل ہے نا، کسی کو ہیلپ چاہیے تو آپ تھوڑی بہت ہیلپ کر دیتے ہو، لیکن یاد رکھیں کبھی کبھی وہ ہیلپ آپ کے گلے پڑ جاتی ہے. اس لیے سوچ سمجھ کے ایک لمٹ کے اندر رہ کے، اپنے دائرے کے اندر رہ کے اپنی بساط کے مطابق نیکی کریں. دوستی کریں یا محبت کسی ایسے بندے کے ساتھ کریں جو آپ کا ہم خیال ہو، جس کی نیچر کے بارے میں آپ سمجھتے ہو. اور اگر کسی کے ساتھ ریلیشن شپ بنانا ہے تو سب سے پہلا کام یہ کرو کہ اس کی نیچر کو دیکھو، اس کی فطرت کو دیکھو. اگر وہ آپ کے ساتھ میچ کرتی ہے دین ہاں بولو، ادروائز یہ کام نہ کرو. امید کرتا ہوں کہ یہ پروگرام جس کا نام ہے جیلو زندگی، اور اس میں جو میں نے چھوٹی سی کہانی سنائی اور مقصد یہ تھا کہ فطرت نہیں بدلتی، آپ اس کو سمجھے ہوں گے اور یقیناً آپ کی لائف اس سے آسان ہوگی. میری اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اپنا قیمتی وقت دینے کا بہت شکریہ. اللہ نے کے بعد.